50% people are snoring at night. Yes, लोग खराटे लेते हैं रात को सोते हुए और लोगों को खुद को पता नहीं होता, लेकिन जो साइड में सो रहा होता है उसको जरूर पता चलता है कि ये पर्सन खराटे मारता है। और ये काफी हद तक कहीं ना कहीं हमें प्रॉब्लमैटिक भी लगता है, लेकिन यस, इट्स अ प्रॉब्लमैटिक। ये आपको बहुत सारे साइंस देती है हमारी बॉडी। तो साइंस क्या है आज हम वो जानते हैं और साथ में जानते हैं इसकी होम रेमेडीज। मैं हूं डॉक्टर दीपिका ए भाटिया। तो चलते हैं, सबसे पहले इसकी कॉजेस क्या है। कॉजेस है ओवरवेट होना। ओवरवेट हम जैसे ही होते हैं तो हमारे टिश्यूज जो है यानी फैट टिश्यूज हैं वो डेवलप होने शुरू होते हैं, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में तकलीफ होती है, तो इसलिए हम स्नोर करते हैं। आपके अगर टॉन्सिल स्वोलन हो गए हैं तो भी आप स्नोर करेंगे। कोल्ड एंड कफ ज्यादा हो गया है तो भी आप स्नोरिंग करेंगे। नेक्स्ट, स्लीप एपनिया, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जिसके अंदर आपकी जो ब्रीदिंग है कहीं कहीं वो रुक जाती है यानी स्किप कर जाती है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। बहुत ज्यादा अल्कोहल कंजम्पशन होना, उसकी वजह से भी आपको स्नोरिंग हो सकती है। तो स्मोकिंग की वजह से आपका जो म्यूकस है वो ड्राई हो जाता है, जिसकी वजह से स्नोरिंग हो सकती है। तो इस तरीके की बहुत सारे रीजंस हैं जिसकी वजह से आपको खराटे आते हैं, और कई बार कुछ मेडिसिन के साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो स्नोरिंग को ठीक करने के क्या रास्ते हैं, क्या ऐसा अपनाएं कि हम खराटे लेना बंद कर दें और बहुत अच्छी नींद लें, क्योंकि अच्छी नींद हर एक के लिए जरूरी है। तो चलिए, अब कैबेज तो आपने सुनी ही होगी, तो बंद गोभी, आपको बंद गोभी का जूस पीना है, और किसके साथ, हनी के साथ। ये सोने से पहले लेना है, इससे बहुत फर्क पड़ेगा। मिंट टी यानी पुदीने की चाय, अगर आप इसे लेते हैं और लगातार लेते हैं तो उसमें भी फायदा होगा। तीसरा, आप बकथॉर्न ऑयल को यूज कर सकते हैं नाक के अंदर ड्रॉप्स डालकर, यानी 2 ड्रॉप्स इधर और 2 ड्रॉप्स इधर। रात को सोने से पहले इसे जरूर डालें। पुदीने की चाय की आप रिंस कर सकते हैं, माउथ रिंस कर सकते हैं, उससे भी आपको काफी हद तक फर्क पड़ेगा। नेक्स्ट, ऑनियन टी रेमेडी, यानी ऑनियन टी को भी यूज कर सकते हैं। ऑनियन से अगर आप चाय बनाते हैं तो रात को आपको स्नोरिंग नहीं होगी। तो इस तरीके की जो चीजें हैं आप उसे यूज करें, और सच में आपकी थोड़े दिनों बाद, आप जब 2-3 महीने से यूज करेंगे, आपकी स्नोरिंग कम से कम हो जाएगी और धीरे धीरे ये बंद हो जाएगी। तो ऐसे उपाय जरूर करें, क्योंकि इनके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ये आपकी घर की नेचुरल चीजें हैं। मैं एक ही बात कहना चाहती हूँ कि जो भी हमें इस तरीके के जो हमें संकेत मिलते हैं या हमारा शरीर उसके लिए घंटी बजाता है, तो उसे जरूर सुने, ताकि आप हेल्दी लाइफस्टाइल जी सके। तो आप एक्सरसाइज जरूर करें, एक तो सोने से पहले थोड़ी एक्सरसाइज जरूर करें। दूसरा, जिसको बहुत ज्यादा स्नोरिंग होती है वो अपने बेड को एलिवेट कर ले थोड़ा सा, उससे भी स्नोरिंग कम हो जाएगी। या फिर वो साइड में होकर सोए तो भी उसकी स्नोरिंग काफी हद तक कम होगी। यानी हम जैसे कहते हैं कि आप थोड़ी इसको पलट लो, यानी आप साइड में या इस साइड में, किसी भी साइड इस तरीके से सो सकते हो, तो स्ट्रेट नहीं सोए तो भी स्नोरिंग कम हो सकती है। तो इस तरीके की रेमेडीज को जरूर फॉलो करें, और बीबी हेल्दी को जरूर फॉलो करें। इसमें आपको नई से नई चीजें मिलती हैं और आपकी हेल्थ से रिलेटेड सारी चीजें मिलती हैं, तो जरूर इसे फॉलो करें। और नंबर मेरा नीचे फ्लैश हो रहा है, इसे आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। एंड स्टे ट्यून विद अस, और ऐसी वीडियोस आप देखते रहे, और लाइक, शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।